ये डाइकिन का 1.5 टन एसी का ओरिजिनल कूलिंग कॉइल है, एकदम ओरिजिनल, बेस्ट प्राइस के साथ R32 गैस में। ये इसकी ओरिजिनल फ्लेयर फिटिंग विद प्रेशर स्टैंड नाइट्रोजन। और ये है इसका फ्रंट बेस, ये इसका फ्रंट बेस है। ओरिजिनल कूलिंग कॉइल फॉर इंडोर R32 फ्रॉम Daikin। कंप्लीट लुक।